जब पाकिस्तानी बकरे की मालकिन भारतीय बकरे को देखती हैं, तो जोर जोर से हंसने लगती है, जिससे भारतीय बकरे की मालकिन शर्मिंदा होकर वहां से चली जाती है और बकरे को ढेर सारी हरी घास खिलाती है और घर पर ही देसी जिम बनाती है। देसी जिम में बकरा भारी डंबल उठाता है, जिससे कुछ ही दिनों में वह तगड़ा बकरा बन जाता है। फिर वह पाकिस्तानी बकरा को देसी अखाड़े में कुश्ती के लिए चुनौती देता है। फिर दोनों बकरों का जोरदार मुकाबला शुरू होता है, जिसमें कभी पाकिस्तानी बकरा भारतीय बकरे को पंच मारता है, तो कभी भारतीय बकरा पाकिस्तानी बकरे को पंच मारता है। दोनों की ताकत बराबर होती है, तो मैच ड्यू हो जाता है। इसका फैसला वोटिंग से होगा। पाकिस्तान वाले अपने बकरे को जीतने के लिए कमेंट करेंगे और भारतीय लोग अपने बकरे को जीतने के लिए लाइक सब्सक्राइब करेंगे। देखते हैं किसमें है दम।